तुम खुश रहो बस इतना काफी है। मैंने तुम्हें कभी अपना नहीं था, पर खुश था तुम्हारी हर बात मुझे नहीं लगती थी, और मेरी हर बात तुम्हें वक्त का हिस्सा। तुम्हें कभी मेरा इंतजार नहीं था, और मैं तुम्हारी एक मुस्कुराहट के लिए घंटे रुक जाता था। मैं जानता था कि रास्ता सिर्फ मुझे थकाएगा, फिर भी मैं इस पर चलता रहा, क्योंकि दिल जहां लग जाए वहां कल देर से आती है। तुम खुश रहो बस इतना काफी है। मैं टूट भी जाऊं तो कोई शिकायत नहीं। तुम खुश रहो बस इतना काफी है। मेरी एक तरफा मोहब्बत का यही इनाम है। तुम अपनी बातें मुझसे शेयर करती थी, और मैं अपनी खामोशी। तुम्हें लगता था मैं हर वक्त स्ट्रॉन्ग हूँ, और मुझे लगता था स्ट्रॉन्ग रहना ही मेरी सजा है। तुम्हारी दुनिया बहुत बड़ी थी, और मेरी दुनिया सिर्फ तुम। इसीलिए जब तुम मसरूफ होती तो मेरी दुनिया रुक जाती। तुम खुश रहो बस इतना काफी है। चाहे मुझे कहीं जगाना हुए, रात के अंधेरों में मैं खुद से बात करता था कि क्या मैं इतना बुरा हूँ कि मुझे चाहा ही नहीं जा सकता। और फिर तुम्हारी हंसी याद आती, और मैं अपना सवाल भूल जाता। एक तरफा मोहब्बत ये भी सिखाती है कि खुद की कीमत दूसरा के रवैये से नहीं नापनी चाहिए। पर मैं ये बात देर से समझा। मैंने तुम्हें रोकना चाहा, पर अपनी औकात याद आ गई। तुम्हें बांधना मोहब्बत नहीं होती, और मैं तुम्हें आजाद देखना चाहता था। चाहे उस आजादी में मेरा नाम न हो, तुम किसी और के साथ आगे बढ़ रही थी, और मैं पीछे सिर्फ दुआ बनकर चला गया। तुम्हें कभी मेरा दर्द नजर नहीं आया, और मैं
हटा सका। ये अजीब सा इंसाफ था जहां तुम बेकसूर थी और मैं बेहोश। तुम खुश रहो बस इतना काफी है, मैं आराम तुम्हारी कहानी में ना भी हो तो चलेगा। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि अगर मैं भी थोड़ा सा खुद गर्ज होता तो शायद ये दर्द कम होता। पर फिर याद आता है कि जो दिल सच्चे होते हैं वो हिसाब नहीं रखते, और मेरा दिल तुम्हें चाहते हुए कभी थका नहीं, बस खामोश हो गया। आज मैं ये मान लेता हूँ कि तुम मेरी किस्मत नहीं थी, पर तुम मेरी दुआ थी, और दुआ कभी रद्द नहीं होती, बस मुकम्मल किसी और तारीख कैसे होती है। शायद तुम्हारी खुशी ही मेरी कबूलियत है। तुम खुश रहो बस इतना काफी है, मैं अकेला हूँ पर शुक्रगुजार हूँ। तुम खुश रहो बस इतना काफी है, कभी ये पता ना चले कि कोई तुम्हें इस कदर चाहकर भी तुम्हारा कुछ ना बना, और शायद ये ना तुम्हारे लिए जरूरी भी। तुम्हारी आवाज अभी मेरे फोन में है, पर तुम मेरी जिंदगी में नहीं, और शायद यही एक तरफा मोहब्बत का सबसे भरी सच है। उस दिन तुमने सिर्फ एक वॉइस नोट भेजा था 2 मिनट का, पर मेरी पूरी जिंदगी उसमें बंद हो गई। तुम कह रही थी मैं ठीक हूँ, और मैं तुम्हारी आवाज के बीच छुपे दर्द को सुन रहा था। तुमने कहा अपना ख्याल रखना, और मैं इस जुमले को फिर से गलत समझ बैठा। तुम्हें लगा ये बस एक आम बात है, और मुझे लगा ये आखिरी निशानी। ये आखिरी वॉइस नोट मुझे रोज रुलाता है। तुम्हारी आवाज आज भी मुझे बुलाती है। ये आखिरी वॉइस नोट बताता है कि तुम पास नहीं, पर याद में जिंदा हो। उसके बाद तुम्हारा कोई मैसेज नहीं आया, ना कॉल ना सवाल, और मैं हर दिन फोन
वक्त हमें यो भी सिखा देती है कि अपनी जरूरत को कैसे छुपे आ जाता है। ये आखिरी वॉइस नोट मुझे जीने नहीं देता, पर इसके बगैर मैं जिंदा भी नहीं रह सकता। रात के 3 बजे जब सब सो जाते हैं, मैं हेडफोन्स लगाकर तुम्हारी आवाज दोबारा सुनता हूँ। हर लफ्ज आज भी नया लगता है, जैसे तुम अभी बात कर रही हो। पर जब वॉइस नोट खत्म होता है तो खामोशी मुझे जमीन पर लापटक देती है। मैं जानता हूँ ये ठीक नहीं, पर दिल को कौन समझाए। तुम्हारी आवाज मेरे लिए याद नहीं, आदत बन चुकी है। आदत जो आहिस्ता आहिस्ता इंसान को खा जाती है। तुमने कभी मुझसे ये नहीं पूछा कि मैं कैसा हूँ, और मैं कभी तुम्हें बता नहीं सका कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। क्योंकि एक तरफा मोहब्बत में इकरार सब कुछ खत्म कर देता है, और मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था। चाहे खुद को खो दूं। ये आखिरी वॉइस नोट मेरी कमजोरी है, इसीलिए मैं तुम्हें अब भी सुन लेता हूँ। ये आखिरी वॉइस नोट मेरी सजा है, इसीलिए मैं आज भी तुम्हें भूला नहीं। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि अगर तुम्हें मेरा दर्द सुनाई देता तो शायद तुम एक और वॉइस नोट भेज देती। पर फिर याद आता है कि जो समझना चाहता हो उसे कहना नहीं पड़ता, और तुम कब का आगे बढ़ चुकी थी। मैंने उस वॉइस नोट को डिलीट करने की कोशिश की, पर उंगली हमेशा रुक जाती है। क्योंकि उस फिले में सिर्फ तुम्हारी आवाज नहीं, मेरी पूरी मोहब्बत बंद है। एक तरफा मोहब्बत सिर्फ दिल तोड़ती नहीं, फासला ले बिखरी मत भी छीन लेती है। ये आखिरी वॉइस नोट मुझे रोज याद दिलाता है कि तुम मेरी किस्मत नहीं थी, पर तुम्हें शायद याद भी ना हो कि तुमने मुझे क्या भेजा था, और मैं उसे कितनी बार सुन चुका हूँ। तुम्हारी जिंदगी आगे बढ़ गई और मेरी वहीं रुक गई। ये फर्क था तुम और मुझ में, और इसी फर्क ने मुझे अकेला कर दिया। ये आखिरी वॉइस नोट अब मेरी जिंदगी नहीं, पर ये मेरी
चुपचाप बंद कर देता हूँ। मैंने तुम्हें भूलना नहीं सीखा, बस तुम्हारी आवाज से थोड़ा सा दूर है न। तुम सूखे संभाल रही थी और मैं अपनी आंखों में हजार बातें छुपा कर खड़ा था। तुमने पूछा सब ठीक है ना, और मैं मुस्कुरा कर हाँ कह गया, क्योंकि सच कहना तुम्हें रोक लेना होता। तुम्हारी आंखों में नया शहर था और मेरी आंखों में वही पुराना तुम। मैं जानता था ये सफर तुम्हें मुझसे दूर ले जाएगा, फिर भी मैं तुम्हारे साथ चलता रहा बस आखिरी कदम तक। गाड़ी चली और मैं प्लेटफॉर्म पर रह गया। कुछ प्यार सफर नहीं करते, बस इंतजार बन जाते हैं। तुमने खिड़की से हाथ हिलाया और मैं इस छोटे से लम्हे को अपनी पूरी जिंदगी बना बैठा। लोग कहते हैं वक्त सब कुछ ठीक कर देता है, पर वक्त ने तुम्हें दूर करके मुझे वहीं का वहीं छोड़ दिया। तुम्हारी हंसी इंजन की आवाज में गुम हो गई और मेरी सांस उस आवाज के बाद बहुत देर तक आई ही नहीं। गाड़ी चली और मैं प्लेटफॉर्म पर रह गया। दिल ने कहा चल पर गहरियां उठ पाए। उस दिन के बाद हर स्टेशन मुझे तुम्हारा चेहरा दिखाता है। हर सीटी मुझे अलविदा सुनाती है। मैं जब भी सफर करता हूँ अपनी सीट पर बैठ कर भी खुद को प्लेटफॉर्म पर महसूस करता हूँ। एक तरफा मोहब्बत सफर में ये सिखा देती है कि मंजिल से पहर दिल उतर जाता है। अगर मैं उस दिन कह देता कि रुक जाओ तो क्या तुम रुक जाती? शायद नहीं और शायद इसीलिए मैंने कहा ही नहीं। रात को तुम्हारा मैसेज आया, मैं पहुंच गई हूँ और मैं इस जुमले पर देर तक नजर जमाए बैठा रहा। तुम पहुंच गई थी और मैं अभी तक उसी प्लेटफॉर्म पर था। शहर बदल गए, लोग बदल गए, पर मेरी सुबह आज भी उस स्टेशन से शुरू होती है। गाड़ी चली और मैं प्लेटफॉर्म पर रह गया।
कभी कभी तुम्हारा नाम अनाउंसमेंट जैसा दिल में गूंज जाता है, और मैं सिर्फ सांस लेता हूँ क्योंकि अब रोकना मुमकिन नहीं। तुम मेरी कहानी का सबसे लंबा सफर थी, और मैं उस सफर के बाद खामोशी। गाड़ी चली और मैं प्लेटफॉर्म पर रह गया, तुम अकेला नहीं। गाड़ी चली गाड़ी चली सिर्फ गाड़ी के लिए होती है, दिल के लिए नहीं। दिल अगर रह जाए तो उसे उठना खुद ही पड़ता है। मैं प्लेटफॉर्म